and awareness, Indian Academy of Environmental Science, founder member of Green Star Nature Club, life member of International Council for Health and Environment. Sir, we welcome you and I request you to please come on the podium and give your lecture. Thank you very much, sir. I will manage USB portal. Okay, thank you ma'am for a very nice introduction of mine. First of all, I will let you all know that I am from the field of environmental science. I am not from the field of Ayurveda. And because this conference is from Ganga and Ayurveda, and since I am working on river Ganga since last 22 years, so I will not let you know here the research about the Ayurveda or about the research of the Ganga, because that is a different domain, and if I discuss the research about the Ganga, you people get bored. But the talk is important because I will let you know the some of the important facts about the river Ganga. We all know in India we take Ganga water as an amrit. Hum ise amrit mante hain. Amrit kyun mante hain? Why we call Ganga water as an amrit? As my previous speaker has already told that Ganga river basin consists of thousands of medicinal plants. Aur jab ye Ganga water Gomukh se niche aata hai, to un medicinal properties ko apne saath lekar aata hai. And it helps in curing the various diseases. Both fields are different. Ayurveda is different. Science is different. But if we merge both the field, there are various opportunities to do the research. So I am just here to know all of you that about that opportunities and that all. First of all, I welcome you all to this campus of Gurukul Kangri, and this is a satellite view of our globe at from about 32,000 kilometers height. And I think Hindi fonts are not there. Anyway. I will let you know that these are the various shlokas I have taken from the Veda, Yajurveda, Samveda, Rigveda, and all that Charak Sanhita, Sushrut Sanhita. That all describes about the water. That is a shloka from Atharva Veda, that Apo Hista Mayo Bhuvasta Na Urjit Ghatan Mahe Rakshanam Chakshase. You all know about that. That itself describes that water is the elixir of life. It is a source of energy and governs the evolution and functions of the universe on the earth. So water has very much importance. We all know about that. That has already been told in the... these are the all the shlokas that has been mentioned in Sushrut Sanhita and all that books you read, Yajurveda, Ayurveda. Pure water is like nectar and have medicinal properties that I already told you about in all about that. Bathing in pure water, drinking in drains of impurities of the water cures. Using pure water for a man becomes healthy. All this has been described in that books you read in your during your studies. Okay. That already I have told you that pure water contains energy, nectar, vigor and digestive powers also. So, isiliye hum log usko amrit kehte hain. Amrit. Jab hum kehte hain, hamare shastron mein bhi likha hua hai aur hum log mante bhi hain ki Ganga jal jo hai hamare liye kitne, hamare koi bhi dharmik karyakram hota hai, hum Ganga jal se hi karte hain. Why? Why is it so? Because Ganga jal has all these properties. One thing I want to add, maybe many of you already knows, hum log ye sab jante hain ki Ganga water, agar hum Ganga jal ko ghar mein rakhte hain, to wo kabhi kharab nahi hota. Why? Sabko ye pata hai Ganga jal kharab nahi hota, but I think that many of you don't know the reason. A special kind of virus, that is bacteriophage, resides in that Ganga water. Aur yahan par aapko ek bahut important fact main yahan par bataunga. Science bhi abhi tak ye fail ho gayi hai is cheez mein. You know,
जब वो पानी क्या करता है, वो बैक्टीरियोफेज क्या करता है, जो भी पॉल्यूटेंट उस रिवर वाटर में आता है या वाटर में आता है, देन दैट बैक्टीरियोफेज अराइजेस, वो आता है उस पॉल्यूटेंट को ख़त्म करता है और गायब हो जाता है। साइंस को भी आज तक नहीं पता चला ऐसा क्यों होता है, साइंस भी रिपोर्ट नहीं कर पाई इस चीज़ को। तो दैट इज़ द ब्यूटी ऑफ नेचर, दैट इज़ द ब्यूटी ऑफ रिवर गंगा। सो दीज आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ वाटर, आई थिंक हिंदी फॉन्ट्स आर नॉट देयर। नाउ कम टू द रिवर, अबाउट द रिवर गंगा, वी ऑल नो दैट रिवर गंगा फ्लोज फ्रॉम गोमुख टू द बे ऑफ बंगाल, एंड ड्यूरिंग दिस जर्नी ऑफ 2,525 किलोमीटर, आई थिंक मैनी ऑफ यू डोंट नो द टोटल डिस्टेंस ऑफ गंगा इन इंडिया, 2,525 किलोमीटर रन्स फ्रॉम गोमुख टू द बे ऑफ बंगाल। सो इट इज़ अ सोर्स ऑफ द वाटर, द सोर्स फॉर मैनी ऑफ द सिटीज ऑन द बेसिन ऑफ द रिवर गंगा। वाई गंगा वाटर इज इम्पॉर्टेंट? नाउ टॉकिंग अबाउट द गढ़वाल हिमालयाज, द गगर गंगा रिवर सिस्टम, वी ऑल नो दैट गंगा रिवर सिस्टम फॉर्म्ड बाय द टू मेन स्ट्रीम्स, दैट इज द भागीरथी एंड द अलकनंदा, दैट मर्जेज इन द देवप्रयाग, भागीरथी एंड अलकनंदा एट देवप्रयाग, द कॉन्फ्लुएंस ऑफ दीज टू रिवर्स इज कॉल्ड एज द गंगा। आफ्टर मर्जिंग द भागीरथी एंड अलकनंदा, गंगा फॉर्म्स एट देवप्रयाग, विच फ्लोज डाउन एंड इमर्ज ऑफ द रिवर एट प्लेन्स एट फ्रॉम ऋषिकेश, हरिद्वार एंड सो ऑन। And I already know that according to the Hindu mythology, the king Bhagirath brought down this river to the earth for the salvation of his ancestors. Okay. The Ganga water is colorless, tasty, pure, delicious, cold and disease curer, fit for cooking, digestiveness, quench the thirst, satisfy hunger and enhancing the memory. I am not saying this, your Ved is saying this, but today what is the condition of this Ganga water? आज हम गंगा जल पी सकते हैं? हरिद्वार की बात अगर हम छोड़ दें, हम अगर इलाहाबाद बनारस की तरफ चले जाएं, आई एम डूइंग रिसर्च, अभी मैं आपको यहाँ पर पिक्स फोटोग्राफ्स की फॉर्म में आपको सारे फैक्ट्स दिखाऊंगा, दैट इज़ द वर्क ऑफ माइंड सिंस लास्ट 20 ईयर्स, पिछले 20-22 साल में मैंने जो भी फोटोग्राफ्स के, क्योंकि मैं यहाँ पर आपको कोई साइंटिफिक डेटा नहीं दिखाऊंगा बिकॉज वो आपको समझ में नहीं आने वाला। तो ये हमारे वेद कहते हैं क्योर्स करता है डिसीज़, अगर हम क्या गंगा जल पीने लायक रह गया है? इलाहाबाद बनारस की तरफ देखें तो क्या स्थिति होती चली जा रही है, एंड हु इज़ रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट? वी पीपल आर रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट, वी आर डंपिंग टन्स ऑफ वेस्ट इनटू दिस रिवर गंगा। एक तरफ हम उसकी पूजा करते हैं, दूसरी तरफ हम उसमें वेस्ट का डिस्पोज ऑफ करते हैं, तो दैट शुड बी अवॉइडेड टू कंजर्व द रिवर वाटर। This is from Maharishi Charak has said Ganga Jal cures the diseases, you all know about that, and water from the Himalayas cures the heart diseases also, it also cures, that has been mentioned in your all the Vedas. Now these are the some of the shlokas that is in the photographs forms, Yajurved and Rigved shows scientific from by the help of the scientific methods or natural methods, passing of sun rays through it, water purifies it. Kushagrass, about the Kushagrass, also purifies the water. That helps. That is a shloka that what kind of medicinal plants helps in purification of water also. That has also been described in Ayurvedic literature also. This is the according to the Bhav Prakash, this is the various classification of water. I think you all people may know, so I am not going towards that, and because we have already got late, I will try to brief my all these. These are the properties of water according to the Bhav Prakash. Rainwater, that is dharajal, torrential water, that is we called it torrential rainwater, and that in your language it is called as a dharajal. Anartav jal, karak jal, tushar jal, him jal, bhumi jal, nadya jal. You all know about the importance of that particular water. These are the qualities of other kinds of water, aushadhi, nairjhar jal, sarush jal. These all are mentioned in your Ayurvedic literature. I have already taken it from the your Ayurvedic literature only, and I have just tried to compare the different names, what is this called in the field of science and what has been written in the Ayurvedic literature. According to Vidit Shushutra, water suitable for health, jal grahan samay, you all know, you prescribed to your patients that you just take the water at that particular time, khali pet pani peena hai. That will cures the diseases, that will drains out all the, that will detoxification your body and everything. So these are also other properties of the pure water. Now comes, this is in Hindi, I have given the title Ganga
वरदान या अभिशाप. हिंदी फॉन्ट्स आर नॉट देयर इन दिस लैपटॉप बट एक्चुअली दिस इज रिटन एज गंगा वरदान या अभिशाप हमारे लिए क्या है. वी हैव टू डिसाइड. नाउ आई एम गोइंग टू शो यू द फोटोग्राफ्स. गंगा देन एंड नाउ व्हाट इज माय मेन मोटो. आई एम गोइंग टू अराउंड 1998 to 2005. दीज फोटोग्राफ्स बिलोंग्स टू द दैट पर्टिकुलर रीजन. दिस वॉज द पर्टिकुलर व्यू ऑफ दैट एट दैट टाइम टू द हर की पौड़ी एंड नियर बाई एरियाज ऑफ द गंगा रिवर. यू जस्ट सी दैट वाटर वॉज क्रिस्टल क्लियर एट दैट पर्टिकुलर टाइम. दीज आर द वेरियस स्पॉट्स वी हैव कवर्ड ड्यूरिंग अवर रिसर्च स्टडीज एंड आई एम शोइंग इट टू यू. नाउ आज की गंगा वॉट इज द पोजिशन. आज की तो मैं यहाँ पर इसलिए नहीं यूज़ करूँगा कि बिकॉज दिस फोटोग्राफ्स आर 2-3 ये बैक ईयर ओल्ड्स एंड वी आर कंपाइलिंग द डेटा फॉर नेक्स्ट आफ्टर कोविड. वी आर कंपाइलिंग एंड आई विल ट्राई टू एड इट ऑन आफ्टर 5 years दैट मोर डेटा इन दिस. सो दिस डेटा बिलोंग्स टू अराउंड 2019 to 2020. ऑल द फोटोग्राफ्स आर देयर. वॉट वी आर डूइंग आध्यात्म के नाम पर. अभी गणेश चतुर्थी निकली, गवर्नमेंट ने बैन किया, बट वी आर जस्ट हम क्या कर रहे हैं, गंगा में मूर्ति विसर्जन कर रहे हैं. हमारी आस्था है, अच्छी चीज़ है, मैं इस चीज़ पे अगेंस्ट नहीं हूँ, बट उसका एक अल्टरनेट हम तैयार कर सकते हैं. गवर्नमेंट ने भी उस चीज़ को बोला है. क्या होता है, जो मूर्ति हम विसर्जित करते हैं उसमें हम, वी ऑल नोस, कोई ऐसा नहीं है, छोटा बच्चा भी जानता है, वी यूज़ कलर्स दैट कंटेन्स द केमिकल्स. वो केमिकल्स उस गंगा में आएगा, उसी गंगा जल का हम आचमन करेंगे. आचमन करेंगे तो वो केमिकल हमारी बॉडी में जाएगा, और हमारी बॉडी में जाएगा तो दैट विल कॉज कॉज डिसीज. सिंपली दिस इज अ सिंपल चेन. सो हमें अपने आप को अगर बचाना है, इफ वी वॉन्ट टू प्रोटेक्ट आर सेल्फ, देन वी हैव टू अवॉइड सच काइंड ऑफ एक्टिविटीज. अध्यात्म के नाम पर हम बहुत कुछ कर रहे हैं. अभी कांवड़ के टाइम पे आप देखिए कितनी भीड़ रहती है गंगा में. कांवड़िए जो है, फूल है या कांवड़ है, उसको वो करते हैं. अब आप ये देखिए, दीज आर द नेचुरल फोटोग्राफ्स टेकन बाय मी. मेन हर की पौड़ी. अब सोचिए कितना कचरा डेली का अंदर जाता होगा गंगा में. दिस इज द फोटोग्राफ ऑफ मेन हर की पौड़ी. होटल्स से, आश्रम से, जितना भी सीवर. मैं इसलिए बताया आपको ये बात, वन मोर थिंग आई वॉन्ट टू एड हेयर. ड्यूरिंग लास्ट 2-3 years NGT हैज टैब्ड सम ऑफ दीज सीवर लाइन्स. इसलिए मैंने आपको बताया दीज फोटोग्राफ्स आर फ्रॉम 2000 up to 2019 and 20. पिछले 2-3 साल में ये जटवाड़ा पुल जो हमारा है, हम लोग सब जानते हैं, यहाँ पर गंगा की स्थिति ऐसी हो गई थी, ये हो गया था कि हम वहाँ का पानी पी नहीं सकते थे. बट नाउ द सिचुएशन इज अंडर कंट्रोल. रिसेंट स्टडी जो हमारी अभी चल रही है, उसमें अभी हमारे को फिर से कोलीफॉर्म बैक्टीरिया, यू ऑल नो अबाउट द कोलीफॉर्म बैक्टीरिया. द कोलीफॉर्म बैक्टीरिया नंबर एनहेंसेस टू 500 to 1000, जो हर की पौड़ी पे जीरो था. ड्यूरिंग 14-15 के आसपास हमें हर की पौड़ी पे भी ई कोलाई जो है रिपोर्ट हुआ था. एज पर द स्टैंडर्ड्स द नंबर ऑफ ई कोलाई शुड बी जीरो इन ड्रिंकिंग वाटर. वी ऑल नो दैट अगर हर की पौड़ी पे अगर हमें ई कोलीफॉर्म बैक्टीरिया मिल रहा है, तो लैक्स ऑफ टूरिस्ट कम देयर. कितने लाखों टूरिस्ट आते हैं, कितने लोग गंगा जल लेके जाते हैं, ऑल ओवर द वर्ल्ड जाता है, तो आप सोचिए वो यहाँ से क्या लेके जा रहा है, कोलीफॉर्म बैक्टीरिया. तो उस चीज़ को अवॉइड करना है. तो अभी रिसेंटली वो थोड़ा सा मतलब जो है जब से ये NGT ने टैपिंग करी है, जटवाड़ा पुल पे भी फिगर डाउन हुई है एंड इट कम्स अप टू मैक्सिमम अप टू 100. अभी 100 तक रिपोर्ट हो रहा है अभी भी. दीज आर द डिफरेंट फोटोग्राफ्स आई एम शोइंग. बेदिंग एक्टिविटीज, वॉशिंग एक्टिविटीज, कपड़े धो रहे हैं गंगा में, केमिकल्स फिर जा रहे हैं, डिटर्जेंट्स उसके अंदर जा रहे हैं. दैट इफेक्ट्स द, मतलब ऐसा नहीं है, मेडिसिनल प्लांट्स की मैंने आपको बात बताई, रिवर बॉडी के अंदर भी तो फ्लोरा फौना है, उस फ्लोरा फौना को भी तो इम्पैक्ट कर रहा है. अंदर जो फ्लोरा फौना है, जो प्लैंक्टनिक डाइवर्सिटी है, प्लैंक्टनिक डाइवर्सिटी को भी ये डिटर्जेंट्स जाके इफेक्ट करते हैं. एंड जो फूड चेन होती है, अल्टीमेटली उस फूड चेन के थ्रू ह्यूमन बींग्स को ही इम्पैक्ट आता है. ऐसा नहीं है, मैं आपको वन मोर थिंग आई वॉन्ट टू एड हेयर, दैट इज अ साइकिल कॉल्ड बायो मैग्निफिकेशन.
maybe you don't know the term, but I will explain in a short, मैं छोटे में आपको समझा देता हूँ कि ऐसा नहीं है कि हम गंगा जल पियेंगे तभी वो हमारे अंदर जो है वो पॉल्यूटेंट जो है वो जा रहा है, बट अगर डिटर्जेंट गया, डिटर्जेंट ने क्या किया, वहाँ पर जो पेड़ पौधे हैं, जो प्लांट्स हैं, एल्गी है, उस एल्गी पे जाके सेटल डाउन हुई, उस एल्गी को जो एमीबा है, पैरामीशियम है, उसने खाया, उसको एक स्मॉल फिश ने खाया, स्मॉल फिश को लार्ज फिश ने खाया, एंड फाइनली उस लार्ज फिश को ह्यूमन बीइंग ने खाया। तो क्या हुआ, वो पॉल्यूटेंट वहाँ से भी साइक्लिक फूड चेन के थ्रू बॉडी के अंदर आ जाता है। तो देयर आर वेरियस वेज इन विच दैट पॉल्यूटेंट्स एंटर्स द ह्यूमन बॉडी, तो हमें उससे बचना है। दिस आर द ऑल द फोटोग्राफ्स दैट डिफरेंट एक्टिविटीज दैट हैज बीन डन, बेदिंग एक्टिविटीज एंड ऑल दीज एक्टिविटीज, दीज आर द फोटोग्राफ्स अगेंस्ट दैट पर्टिकुलर वॉशिंग एक्टिविटीज। धोबी घाट बनाए हुए हैं नियर गंगा वाटर। These are the other various photographs, recent photographs. The Kanwad ki jo main baat kar raha tha aapko. These are the at the time of Kanwad. Hotels se dekhiye, direct sewer jo hai wo Ganga river ke andar enter kar raha hai. Ye outlet hai inki, pura effluent jo hai inka Ganga mein enter kar raha hai. Ye hotels ki jo galiyan aap dekhte honge Haridwar ke andar agar aap jaye to. So at last, this is the last slide. Agar hum aaj ki tareek mein nahi sudhre, तो वॉट विल बी आर फ्यूचर, हमारा भविष्य क्या होगा, एंड दैट इज़ ऑल्सो द ओरिजिनल फोटोग्राफ वॉट आई एम गोइंग टू शो यू हियर, एंड द क्रेडिट टू दिस फोटोग्राफ गोज़ टू माई PhD गाइड प्रोफेसर देवराज खन्ना, हु क्लिक्स दिस फोटो ऑन गंगा रिवर इन 1991, दैट इज़ द ओरिजिनल फोटोग्राफ्स। अगर हम आज नहीं सुधरे, हमने गंगा में पोल्यूशन को कम नहीं किया, तो दिस विल बी आवर फ्यूचर। दिस इज़ द ओरिजिनल फोटोग्राफ दैट हैज़ बीन क्लिक्ड इन 1990 बाय माई गाइड। So at last I want to show only say that in the form of that particular shlok, that jago pyare ab bhor bhai ganga pradushan ab aur nahi. So agar hame bachna hai, apne aap ko bachana hai, ganga ko bachana hai, aur in medicinal properties ko bacha ke rakhna hai jo ganga ke andar aati hai, to hame ganga ko conserve karna hi hoga, tabhi hamara astitva bachega, tabhi hum log bachenge. So with these words, I say thank you to all of you for listening me patiently. Thank you very much. If you have any questions, kindly let me know. Any query? बहुत बहुत धन्यवाद सर। सर आपने बिल्कुल नए टॉपिक पर गंगा देन एंड नाउ उसके सापेक्ष में हम लोगों का बहुत ही अच्छे से आपने एक्सप्लेन किया कि गंगा रिवर के अंदर जो इतना प्रदूषण है उसको हम कैसे रोकथाम कर सकते हैं और कैसे हम उसको फिर से वैसे ही संहिताओं में जैसे मेंशन है उसके जैसा बना सकते हैं। सर आपने बताया बहुत सारे, आपने कंपाइलेशन किया आयुर्वेद के विभिन्न ग्रंथों से, जिसमें कि आपने बताया कि गंगा जल को अमृत कहा गया है, मेमोरी एनहांसर बताया गया है उसके बारे में, इट क्योर्स द हार्ट डिजीज़, ये भी सब आपने बताया। बहुत बहुत धन्यवाद सर। आपने सर एक हम सबकी जानकारी बढ़ाई कि गंगा जल स्टोर करने के बाद भी ख़राब नहीं होता, क्योंकि उसमें बैक्टीरियोफेज है जो कि पॉल्यूटेंट्स को एनगल्फ कर लेते हैं। उसके अलावा सर आपने कारणों पर भी बहुत विस्तृत चर्चा की कि हम लोग बहुत सारा वेस्ट उसमें डंप कर रहे हैं जिसकी वजह से रिवर गंगा पॉल्यूट हो रही है। आपने कुछ ग्रास के बारे में बताया जो कि गंगा वाटर को प्योरीफाई करती है। उसके अलावा आपने विभिन्न आयुर्वेद ग्रंथों के अनुसार वाटर के, गंगा वाटर के टाइप्स और क्वालिटीज़ के बारे में कंपाइलेशन दिया। सर ने 2019-20 तक की गंगा की जो स्थिति है उसके रिलेटेड बहुत सारे पिक्चर्स हम लोगों को शेयर किए, और सर ने बताया कि जो हम मूर्ति विसर्जन और जो ये सारी चीज़ें हैं जिसकी वजह से बहुत सारे केमिकल्स गंगा जल में जा रहे हैं। सर ने बहुत इम्पॉर्टेंट बात बताई कि जो फ्लोरा और फोना है इनसाइड द रिवर वो तो डिस्टर्ब हो ही रहा है, लेकिन फूड चेन के थ्रू अल्टीमेटली ह्यूमंस भी विक्टिम हैं उस चीज़ के, जिसकी वजह से अहित सभी का है। तो हमें गंगा के प्योरिफिकेशन के लिए और उसके अच्छे उसमें जल के लिए हमें, हम सबको प्रयासरत रहना चाहिए कि हम कम से कम अपनी तरफ से बचाव कर सकें और उसका संरक्षण कर सकें। थैंक यू वेरी मच सर। सर के सम्मान के लिए मैं आदरणीय रजिस्ट्रार सर से अनुरोध करना चाहूँगी कि कृपया वह सर को सर्टिफिकेट एवं मोमेंटो देकर सम्मानित करें।
Please give him a huge round of applause. Thank you very much, sir. Thank you. Second scientific session समाप्ति की ओर है. अब लंच ब्रेक के लिए मैं आप सबसे अनुरोध करना चाहूँगी कि कृपया आधे घंटे के लंच के लिए हम सभी लोग प्रस्थान करेंगे. आप सभी